अस्सलाम वालेकुम गाइस, मैं हूं रिजवान और आप देख रहे हैं मेरा चैनल जनरल इलेक्ट्रॉनिक्स। गाइस ये एक पैकी यूनिट है। ये जो ब्लैक कलर के आपको नज़र आई इसका कंडेंसर है। ये इसका मॉडल नंबर है। ये मित्सुबिशी का पैकी यूनिट है। PRC32 MYA इसका मॉडल है। ये 30 टन का यूनिट है। ये इसका कंडेंसर है ब्लैक कलर का। इस साइड में भी है और इसी तरह दूसरी साइड में भी है। मित्सुबिशी का ये इसकी डक लगी हुई है। एक से हवा आती है और दूसरे से वापस जाती है। तो एक रिटर्न है, एक सप्लाई है। ये जाली ब्लैक कलर की है। ये इसका कंडेंसर है। इसी तरह दूसरी साइड में भी है। यहाँ से ये स्क्रू खोल के ये कवर हम खोल लेंगे और इसके अंदर इसका पैनल बॉक्स है जिसे हमने खोल लिया है। ये चल रहा है। ये इसके पैनल बॉक्स है। इसकी आरले वगैरह लगी हुई हैं। यहाँ इसकी मेन इलेक्ट्रिक 3 फेस पावर आती है। ये चल रहा है। हमने एक फेस पे एम्पेयर मीटर लगाया और ये 30.7 एम्पेयर ले रहा है। 30 एम्पेयर ले रहा है। ये इसका मेन पावर है। L1 L2 L3 और न्यूट्रल। ये 3 फेस यूनिट है। यहाँ पे इसकी मेन सप्लाई, ये जो मेन केबल आई है वो यहाँ पे लगती है आके, और यहाँ पे कंट्रोल की वायर आके लगती है। यहाँ पे कंट्रोल की वायर आके लगती है। ये कंट्रोल की वायरें लगी हुई हैं जो पतली पतली वायरें हैं। तो ये इसके अंदर 3 कंप्रेसर हैं। तो ये एक अरले एक कंप्रेसर के लिए, ये दूसरी अरले दूसरे कंप्रेसर के लिए, और ये तीसरी अरले तीसरे कंप्रेसर के लिए। 3 कंप्रेसर 10-10 टन के लगे हैं। 30 टन का यूनिट है। और ये इंडोर की इवेपोरेटर की फ़ैन मोटर के लिए अरले लगी हुई है। कॉन्टैक्टर लगा हुआ है। और ये आउटडोर के जो कंडेंसर फ़ैन है, 2 कंडेंसर फ़ैन इसमें लगे हुए हैं, उनकी अरले लगी हुई है। कंडेंसर फैन की अरले है। ये कुछ कंट्रोल की अरले में लगी हुई हैं जो हाई प्रेशर लो प्रेशर स्विचों को कंट्रोल करती हैं। और ये 2 टाइमर लगे हुए हैं क्योंकि कंट्रोल एक ही दफ़ा आ जाती है। और ये टाइम पहले एक कंप्रेसर ऑन हो जाता है डायरेक्ट, और फिर इन पर टाइम सेट कर लेते हैं। तो 1 बाय 1 तीनों कंप्रेसर ऑन होते हैं थोड़ी टाइम बाद, क्योंकि एक ही टाइम पे तीनों ऑन करेंगे तो पावर बहुत ज़्यादा कंज्यूम करते हैं। तो ये इसके कंप्रेसर हैं। ये 3 कंप्रेसर इसमें लगे हुए हैं 10-10 टन के। और अभी 2 कंप्रेसर चल रहे हैं और ये 30 एम्पेयर ले रहा है। अभी मैंने तीसरा कंप्रेसर ऑन किया तो ये 40 एम्पेयर पे चला गया, यानी 40 एम्पेयर ले रहा है। अभी तीनों कंप्रेसर ऑन है। एक फेस पे 40 एम्पेयर ले रहा है और दोनों फेस पे भी ऑलमोस्ट 40 ही एम्पेयर ले रहा होगा। तो ये दूसरी साइड में एक सेम यूनिट मैंने खोला हुआ है कंडेंसर चेंज करने के लिए, तो वहाँ से आप लोगों को कंप्रेसर वगैरह दिखा देता हूँ। ये यूनिट खोला हुआ है, इसके हम कंडेंसर चेंज कर रहे हैं। तो सेम मित्सुबिशी कंपनी का और 30 टन का यूनिट है, सेम मॉडल है। तो ये 3 कंप्रेसर आपको नज़र आ रहे हैं। ये 3 कंप्रेसर इसमें लगे हुए हैं। ये एक कंप्रेसर लगा हुआ है। ये दूसरा कंप्रेसर लगा हुआ है। ये इसके दूसरी साइड में फिर तीसरा कंप्रेसर लगा है। 3 कंप्रेसर लगे हुए हैं। 10-10 टन के ये कंप्रेसर है। 30 टन का ये यूनिट है। कंप्रेसर का मॉडल नंबर था। ये इसका सेक्शन स्विच लगा हुआ है कि गैस कम हो जाए या लीक हो जाए तो ये कंप्रेसर को ऑन नहीं होने देता। इसका डिस्चार्ज स्विच लगा हुआ है कि हाई प्रेशर किसी वजह से ब्लॉकेज की वजह से हाई हो जाए तो ये कंप्रेसर को ट्रिप करवा देता है। कंप्रेसर की सेफ्टी के लिए ये चार्जिंग लाइन लगी हुई है। यहाँ पे हम अपनी गेज लगा के हाई प्रेशर, इस कंप्रेसर का हाई प्रेशर चेक कर सकते हैं। ये दूसरे कंप्रेसर का हाई प्रेशर स्विच लगा हुआ है। ये इसकी हाई प्रेशर चार्जिंग लाइन है जहाँ से इस कंप्रेसर का हाई प्रेशर चेक कर सकते हैं। ये तीसरे कंप्रेसर का हाई प्रेशर स्विच लगा हुआ है और इसके साथ ही इसकी ये लाइन लगी हुई है। यहाँ से ये तीसरे कंप्रेसर का हाई प्रेशर चेक कर सकते हैं। और ये तीनों कंप्रेसर की
सेक्शन प्रेशर लाइन लगी हुई है, यहाँ से हम गैस फिल कर सकते हैं और सेक्शन प्रेशर चेक कर सकते हैं। ये 3 कंप्रेसर हैं 10 टन के और तीनों के सेपरेट सिस्टम है, हर सिस्टम अलग अलग है। ये इसके कंडेंसर फैन है, 2 कंडेंसर फैन लगे होते हैं इस मॉडल में। ये भी 3 फेस मोटर है, आपको मॉडल नंबर दिखा देता हूँ जी। ये भी हिटाची कंपनी की मोटर है और 3 फेस मोटर है और एक मोटर 4 एम्पीयर कंज्यूम करती है जी। ये 2 फैन मोटर इसमें लगे हुए हैं। 30 टन का ये यूनिट है। ये कंप्रेसर का मॉडल नंबर GH529 मित्सुबिशी का जेन्युइन कंप्रेसर है। 10 टन का कंप्रेसर है, मेड इन जापान है। 30 टन का ये यूनिट है। 10-10 टन के 3 कंप्रेसर इसमें लगे हुए हैं और तीनों सिस्टम अलग अलग हैं। ये हम इसके कंडेंसर चेंज कर रहे हैं, नए कंडेंसर आए हुए हैं तो इसलिए हमने इसको खोला हुआ था। ये इसका वेपोरेटर है। वेपोरेटर एक ही है लेकिन इसको 3 पोर्शन में डिवाइड किया हुआ है। 3 ये वेपोरेटर के भी 3 हिस्से बने हुए हैं तो एक एक हिस्सा अलग अलग काम करता है। ये कंप्रेसर यानी वेपोरेटर के 3 हिस्से कर दिए गए हैं और 3 हिस्सों में ये काम करता है। ये इसकी फैन मोटर है, ब्लोअर मोटर, जो कि हवा को सक करती है और वापस अंदर भेजती है। ये एक और यूनिट खोला हुआ है हमने तो इधर से आपको थोड़ा दिखा देते हैं। ये इसकी फैन मोटर है, ये भी सेम मॉडल का है। ये इसके कैपिलरी लगी हुई हैं, ये एक सिस्टम की कैपिलरी है। इसके नीचे ये एक ही सिस्टम के ऊपर एक सिस्टम की कैपिलरी है, ये दूसरे सिस्टम की कैपिलरी लगी हुई हैं और ये तीसरे सिस्टम की कैपिलरी लगी हैं। यानी 3 कंप्रेसर 10 टन के सेपरेट काम करते हैं। 3 हिस्सों में डिवाइड किया गया है इस वेपोरेटर को, तो 3 हिस्सों में ये वेपोरेटर काम करता है। ये 3 पाइप आपको नजर आएंगे, ये सेक्शन पाइप हैं। तीनों अलग अलग कंप्रेसरों के 3 कंप्रेसर के 3 सेक्शन पाइप और 3 ही डिस्चार्ज पाइप हैं। ये छोटे वाले डिस्चार्ज हैं और ये बड़े वाले जो आपको नज़र आ रहे हैं ये सेक्शन पाइप है। ये डिस्ट्रीब्यूटर लगा हुआ है, ये एक सिस्टम का डिस्ट्रीब्यूटर है, ये दूसरे सिस्टम का डिस्ट्रीब्यूटर है। इसके नीचे ये तीसरे सिस्टम का डिस्ट्रीब्यूटर, यानी तीनों सिस्टम सेपरेट काम करते हैं। तो ये 3 सिस्टम के 3 डिस्ट्रीब्यूटर लगे हुए हैं। ये इसके फिल्टर लगे हुए हैं, यहाँ से डस्ट वगैरह हो तो ये फिल्टर उस डस्ट को रोकने के लिए लगे हुए हैं। ये इसकी डक आई हुई है, ये नीचे वाली डक से हवा आती है और ऊपर वाली से वापस जाती है, यानी नीचे वाली रिटर्न है और ऊपर वाली सप्लाई है, जो कि फैन मोटर के सामने लगी हुई है। ऊपर वाली डक वो फैन मोटर हवा इसके अंदर फेंकती है जो कि अंदर चली जाती है, तो नीचे वाली और रिटर्न डक होती है और ऊपर वाली सप्लाई की होती है। जैसे कि आप देख सकते हैं ऊपर वाली फैन मोटर के सामने है तो वो सप्लाई किया और नीचे वाली रिटर्न है जिसके लिए हवा वापस इसी में आती है और ठंडी होके ऊपर वाले के जरिए अंदर चली जाती है जी। तो गाइस ये इसके कंडेंसर है, ये आपको नज़र आ रहा होगा। ये दरमियान में एक लाइन, ये लाइन से नीचे वाला जो बड़ा पीस है ये कंप्रेसर के लिए यूज़ किया गया है। ये 10 टन का एक कंप्रेसर, उसके लिए कंडेंसर यूज़ किया है। ये दूसरी साइड में ये जो लाइन के नीचे नज़र आ रहा है, जॉइंट नज़र आ रहा होगा, इसके नीचे जो है ये दूसरी कंप्रेसर के लिए यूज़ किया गया। ये ऊपर वाला छोटा पीस और दूसरी साइड में भी ऊपर वाला जो ये छोटा पीस है, ये दोनों को मिला के एक कंप्रेसर के लिए यूज़ किया गया है। यानी तीनों कंप्रेसरों के लिए अलग अलग कंडेंसर यूज़ किए गए हैं। यानी 3 कंप्रेसर हैं, 3 ही सिस्टम है। 3 वेपोरेटर को 3 हिस्सों में डिवाइड किया गया और कंडेंसर को भी 3 हिस्सों में डिवाइड किया गया है। दूसरी साइड में जो हमने खोला हुआ था इसको हमने कंडेंसर लगा दिए हैं, जैसा कि आप देख सकते हैं। हमने इसको नए कंडेंसर लगाए हैं, तो जो पुराने कंडेंसर हैं खोल के हमने साइड में रखे हैं और मैं आपको दिखा देता हूँ, आपको अच्छी तरह नज़र आ जाएगा। ये 3 हिस्सों में डिवाइड है, आप देख सकते हैं। 4 पीस यहाँ पे पड़े हुए हैं, 2 छोटे हैं और 2 बड़े हैं। ये जो बड़े हैं वो एक कंप्रेसर के लिए एक और ये जो ऊपर वाले 2 छोटे हैं, इन दोनों को मिला के
एक कंप्रेसर के लिए यूज़ किया गया है। यानी ये कंडेंसर पूरे को 3 हिस्सों में डिवाइड किया गया है, 3 सेपरेट सिस्टम बनाए गए हैं। थैंक यू गाइस। अल्लाह।